वेलकम नजमी हेल्थ केयर। ऐसे अफराद जिनको खांसी हो चुकी है और उनको जल्दी आराम नहीं आ रहा, एलर्जी की वजह से खांसी है, या उनके गले में खारिश हो जाती है, या उनके गले में बलगम आ जाती है और उनको खांसी होती है, हत्ता के गर्मियों में भी खांसी होती है, सर्दियों में भी होती है। इसका नहायत ही आजमूदा इलाज, आपने 3 अदद नर छुहारे लेने हैं। उनको हल्की आंच पर इस तरीके से पकाना है जैसे वीडियो में हमने पकाया है, और पकाना आपने गाय के गोबर को खुश्क करके उस पर पकाना है। आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। रात को खाना है और खाकर सो जाना है, पानी का इस्तेमाल नहीं करना।